आप जानते हैं कि हमारे हार्ट में 4 कमरे होते हैं। ऊपर के 2 कमरे छोटे जिन्हें एट्रिया कहते हैं, नीचे के 2 कमरे बड़े जिन्हें वेंट्रिकल्स कहते हैं। हमारे हार्ट के अंदर वॉल्व्स पाए जाते हैं। राइट एट्रिया और राइट वेंट्रिकल के बीच में ट्राइकस्पिड वॉल्व होते हैं। लेफ्ट एट्रिया और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में बाइकस्पिड वॉल्व्स होते हैं। ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व्स के अलावा हमारे हार्ट के अंदर सेमी ल्यूनर वॉल्व भी पाए जाते हैं। जब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व बंद होते हैं तो आवाज आती है लब, और जब सेमी ल्यूनर वॉल्व बंद होते हैं तो आवाज आती है डब लब डब लब डब। ऐसी और वीडियो देखने के लिए अलीज बायोलॉजी को फॉलो करें।